रोड में आया फ्लड, बुरा हाल, रास्तों का बुरा हाल, बहुत पानी आ रहा, बुरा हाल। खलेला में तकड़ी बारिश हो रही है और ओले पड़ रहे हैं इधर हमारे खलेला गांव में। ओले पड़ रहे हैं यहाँ पर, मोटे मोटे ओले। तो ये लड़का अध्वांश यहाँ पर उठा रहा है ओले। ये ओले देखो, तो देखो मोटे मोटे गिर रहे हैं, देखो बुरा हाल। ये देखो ओले, पानी देखो, ये देखो पूरे हाल, मोटी मोटी बारिश। तो देखो बढ़ती जा रही है, 5:45 बज रहा है टाइम। तो ये तो कितनी बारिश पड़ रही है हमारे इधर, मोटी मोटी बारिश। थोड़ा फ्लड आया इधर से, पूरा रास्ते में रोड में आया फ्लड। ये देखो क्या हालत है, और मोटे मोटे ओले पड़ रहे हैं इधर। ये देखो क्या हालत है। इंदिरा धनुष धूप भी है, बारिश भी है, दोनों तरफ से हो रही है। तो धूप भी अभी है इधर। तो यहाँ पर ऑटो भी आया नीचे। और तो रोड बंद और तो नहीं बचा रहे हैं अपन। ये तो रोड नहीं मेरे ख्याल में। बल्कि लग रही